वेलकम टू ऑनलाइन और ऑफलाइन ज्ञान चैनल। माय नेम इज गौरव। दोस्तों, जैसे कि मैंने आपसे प्रॉमिस किया हुआ है कि वीक में एक बार आपके लिए एक आईटीआई ट्रेड पर वीडियो जरूर लेकर आऊंगा। तो इस संडे आप सबकी रिक्वेस्ट पर मैं आईटीआई प्लम्बर ट्रेड के लिए आपके लिए कंप्लीट इन्फॉर्मेशन लेकर आया हूं। तो वीडियो पूरी देखें, तभी आपको पता चल पाएगा कि ये ट्रेड किस तरीके की है और आपको इसमें क्या क्या बेनिफिट्स मिल सकते हैं। बढ़ते हैं आगे, लेकिन उससे पहले अगर आपने मुझे अभी तक अनअकैडमी लर्निंग ऐप पर फॉलो नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन में आपको पहला लिंक मिलेगा। जैसे ही आप उस लिंक पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर मुझे फॉलो करने का ऑप्शन दिख जाएगा। यहाँ पर भी मैंने आपको आईटीआई ट्रेड्स पर वीडियोस प्रोवाइड करना स्टार्ट कर दिया है इंग्लिश के साथ साथ। ये एप्लीकेशन आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं और हमारे लेसन्स इजीली देख सकते हैं। तो सबसे पहले मैं इसमें आपको कंटेंट्स बताऊंगा कि मैं आपके लिए क्या क्या कवर कर रहा हूँ, ताकि आपको पहले ही पता चल पाए कि आपको जो है इसमें क्या क्या इस वीडियो में सिखाया जा रहा है। तो सबसे पहले कंटेंट्स की बात करते हैं। डेफिनेशन आपको बताऊंगा, ड्यूरेशन बताऊंगा, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया मींस क्या क्वालिफिकेशन चाहिए इस कोर्स को लेने के लिए, फी आपकी कितनी लगेगी प्राइवेट और गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट में, विद सर्टिफिकेट, एनसीवीटी और एससीवीटी कौन सा आपके लिए बेनिफिशियल रहेगा फ्यूचर में नौकरी के लिए, अप्रेंटिसशिप ऑप्शंस क्या क्या है इसमें, कहाँ कहाँ पर आपको अप्रेंटिसशिप मिल सकती है, सैलरी मींस आपको स्टाइपेंड अप्रेंटिसशिप के टाइम पर कितना मिलेगा, उसके बाद आपको यहाँ पर सीखने को क्या क्या मिलेगा, सब्जेक्ट्स की बात करेंगे। लेकिन आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि आप अगर एससीवीटी से आईटीआई कर रहे हैं या एनसीवीटी से आईटीआई कर रहे हैं प्लम्बर ट्रेड में, तो आपके पास अगर टाइम है तो कमेंट बॉक्स में अपने सब्जेक्ट्स मेंशन कर सकते हैं। जिस तरीके से मैं आपकी मदद कर रहा हूं तो दूसरे बच्चों की भी मदद हो जाएगी जो फ्यूचर में इस ट्रेड में एडमिशन लेना चाहते हैं। प्राइवेट एम्प्लॉयमेंट के क्या क्या ऑप्शंस है, गवर्नमेंट एम्प्लॉयमेंट के क्या क्या ऑप्शंस है, सेल्फ एम्प्लॉयमेंट के क्या क्या ऑप्शंस है, मींस आपके बिजनेस के क्या क्या ऑप्शंस है, फॉरेन जॉब के क्या क्या ऑप्शंस हैं। और यहाँ पर मैंने कुछ जो है डिस्क्रिप्शन में आपको इंपॉर्टेंट बुक्स के लिंक्स दे रखे हैं, वो बुक्स आप परचेज कर सकते हैं। आईटीआई से रिलेटेड ही आपके लिए बुक्स है, उसमें प्लम्बर ट्रेड की भी है और अदर ट्रेड्स की भी है, वो जाकर आप देख सकते हैं। इसके बाद सबसे पहले मैं आपको प्लम्बर ट्रेड की हिंदी बता देता हूँ। भाई प्लम्बर हिंदी में इसे नलकार बोला जाता है, कोई नहीं बताएगा आपको। जिसे अगर मैं ढंग से समझाऊं आपको, जो व्यक्ति नल ठीक करता है उसे जो है नलकार बोला जाता है। प्लम्बर इज अ मैकेनिकल रिपेयरिंग एंड इंस्टॉलेशन वोकेशनल ट्रेड है। भाई दो कैटेगरी होती है, एक इंजीनियरिंग और एक नॉन इंजीनियरिंग। तो प्लम्बर जो है इंजीनियरिंग कैटेगरी में आता है। डेफिनेशन, अ पर्सन हु फिट्स एंड रिपेयर्स द पाइप्स, फिटिंग्स एंड अदर टूल्स ऑफ वाटर सप्लाई, सैनिटेशन और हीटिंग सिस्टम्स। तो इसे जो है डेफिनेशन के तौर पर आप ले सकते हैं। मुझे आई होप समझाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, मैंने आपको अच्छे से यहाँ पर लिखकर भी समझा दिया और इंग्लिश में भी समझा दिया। अब ये ट्रेड कंप्राइज क्या क्या करती है, मींस इसमें क्या क्या इंक्लूड होता है, लाइक इंस्टॉलेशन और मेंटेनिंग हीटिंग सिस्टम, रिपेयरिंग सैनिटेशन सिस्टम, फिटिंग डोमेस्टिक अप्लायंसेज, इंस्टॉलेशन एयर कंडीशनिंग यूनिट्स, फिटिंग बाथरूम्स एंड इमरजेंसी रिपेयर्स। और बहुत सारी ऐसे स्टेट्स हैं जो आपको इस ट्रेड में कोर्स प्रोवाइड करते हैं। ड्यूरेशन, अगर आप एनसीवीटी से आईटीआई कर रहे हैं तो आपका 1 साल का कोर्स रहेगा, जिसे 2 सेमेस्टर में डिवाइड किया जाएगा। अगर आप एससीवीटी से कर रहे हैं तो सिंपल आपका सेमेस्टर नहीं होगा, आपको 1 साल में ही एक पेपर देना पड़ेगा और आपका जो है यहाँ पर एग्जाम क्लियर हो जाएगा, तो आप जो है पास हो जाएंगे। लेकिन कुछ स्टेट ऐसे हैं जो एससीवीटी में भी सेमेस्टर प्रोवाइड करते हैं। जो बच्चे एससीवीटी में सेमेस्टर से आईटीआई कर रहे हैं प्लम्बर ट्रेड में, वो जो है मुझे बता दे स्टेट के साथ कि सर मैं कर रहा हूँ, ताकि जो है मुझे पता चल पाए कि इस ट्रेड में एससीवीटी में भी सेमेस्टर होते हैं। बढ़ते आगे, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया बताऊंगा। तो यहाँ पर सिंपल आपको 10वीं पास चाहिए, कोई भी इन्होंने अदर क्राइटेरिया नहीं मांगा है। फी की बात करते हैं तो भाई अगर आप गवर्नमेंट से आईटीआई कर रहे हैं तो किसी किसी जगह पे 1100 भी फीस है, किसी पर 1500 भी है, 1400 भी है, 1900 भी है, इसके अलावा 3000 भी है, 5000 भी है। तो ये डिपेंड करता है कि कौन से स्टेट से आप आईटीआई कर रहे हैं और किस स्टेट में आपने एडमिशन लिया है। मैक्सिमम जो है हर ट्रेड का इतना ही चार्जेस रहता है। ये तो हो गई गवर्नमेंट की बात। अब मैं प्राइवेट की बात करूं, अगर आप प्राइवेट में एडमिशन लेते हैं प्लम्बर ट्रेड में तो मैक्सिमम आपका 35,000 खर्चा आता है। जो बच्चे प्राइवेट से आईटीआई करने हैं प्लम्बर ट्रेड में, वो जो है अपना टोटल एक्सपेंसेस ईयरली वाला, और जो बच्चे कर चुके हैं कमेंट बॉक्स में मेंशन कर सकते हैं, ताकि दूसरे बच्चों को पता चल सके कि इसमें इतना खर्चा आ सकता है प्लम्बर ट्रेड में आईटीआई करने पर। विद सर्टिफिकेट, भाई हमेशा आपको बोलता हूँ कि जब भी आप एडमिशन लेने जा रहे हैं ना आईटीआई में, तो सबसे पहले आप एनसीवीटी चूज करें। मैंने पहले भी बच्चों को बोला था कि अगर आपको काउंसलिंग का मौका मिल रहा है तो पहली और दूसरी काउंसलिंग में आप जो है एनसीवीटी चूज करें। हाँ, अगर आपका पहली दूसरी काउंसलिंग में नंबर नहीं आता तो फिर आप जो है एससीवीटी चूज कर सकते हैं।
अभी मैं आपको थोड़ा सा एससीवीटी और एनसीवीटी के बारे में भी बता दूंगा। अप्रेंटिसशिप के क्या क्या ऑप्शन है भाई, बहुत सारे डिपार्टमेंट है, ये तो मैंने कुछ ही यहाँ पर मेंशन कर रखे हैं, जैसे BHEL, रेलवे, HAL, इंडियन ऑयल, ONGC, इसके अलावा आपका इसरो हो गया, BPCL हो गया, तो बहुत सारे ऐसे डिपार्टमेंट है। और मैंने आपको पहले ही बता रखा है, अप्रेंटिसशिप जो होती है पैसा कमाने के लिए नहीं होती। अगर आपको पैसा कमाना है तो नौकरी कीजिए, बिजनेस कीजिए, वहाँ पर आपको पैसा मिलेगा। अप्रेंटिसशिप आपके लिए इसलिए होती है ताकि आपको कुछ सिखाया जा सके और उस काम में आप जो है एक्सपर्ट हो सकें, और या तो आप अपना खुद का बिजनेस कर सकें या फिर अच्छी नौकरी पे लग सकें। इसके बाद मैं आपको सैलरी बताऊं, सैलरी नहीं, जब भी आप अप्रेंटिसशिप करते हैं तो उसको जो है स्टाइपेंड बोला जाता है, और करीबन आपको मिनिमम 8,000 तो मिल ही जाते हैं। आगे बढ़ते हैं, ये आपके सब्जेक्ट्स हैं, मैं इसे जो है एलेबरेट नहीं करूंगा, सेमेस्टर वाइज मैंने लिख रखे हैं, लेकिन आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है एससीवीटी और एनसीवीटी वाले दोनों की सब्जेक्ट्स कमेंट बॉक्स में मेंशन करने की, अगर आपके पास टाइम है तो। ये तो हो गए फर्स्ट सेमेस्टर के, और ये जो है 16 टॉपिक आपके जो है यहाँ पर सेमेस्टर सेकंड के दे रखे हैं, तो ये जो है आप देख सकते हैं। लास्ट में आपका प्रोजेक्ट भी है एक। आगे बढ़ते हैं, बेनिफिट की बात करते हैं। तो भाई प्लम्बर ट्रेड के बेनिफिट क्या क्या है? आफ्टर पासिंग ट्रेड यू कैन वर्क फॉर डिफरेंट एरियाज सच एज हीटिंग एंड वेंटिलेशन, मैंने आपको पहले बता दिया, रेफ्रिजरेशन, एयर कंडीशनिंग, गैस सर्विसिंग एंड किचन एंड बाथरूम फिटिंग आप जो है कर सकते हैं। आपको पता ही होगा दोस्तों, जब आप किसी प्लम्बर के पास जाते हैं, जब आप अपना नलका ठीक करवाते हैं, टंकी ठीक करवाते हैं, तो वो आपसे कितने पैसे चार्ज करता है, मुझे एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है, आप सबको पता होगा। दे हैव सो मैनी जॉब अपॉर्चुनिटीज इन कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्रीज में सबसे ज़्यादा जॉब निकलती है प्लम्बर की, और अगर आप इसमें जाना चाहते हैं तो आप जो है अपना नौकरी प्लेटफॉर्म पर रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। अदर बेनिफिट्स की बात करूं, इज दे कैन बिकम प्लम्बर कॉन्ट्रैक्टर, आप जो है प्लम्बर कॉन्ट्रैक्टर बन सकते हैं, ये मैं आपको आगे बता दूंगा कुछ जो सेल्फ बिजनेस के ऑप्शंस हैं। एम्प्लॉयमेंट के क्या क्या ऑप्शन है भाई, प्लम्बर इन गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स में आप बन सकते हैं, ऐसा नहीं कि गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में प्लम्बर की जरूरत नहीं पड़ती। आपने दिल्ली जल बोर्ड का डिपार्टमेंट देखा, उसमें प्लम्बर की जरूरत पड़ती है, लेकिन उसकी नौकरी बहुत कम निकलती है, अभी करीबन 2 या 2.5 साल हो गए उसकी नौकरी अभी तक नहीं निकली है। PW डिपार्टमेंट में आप जा सकते हैं। इसके बाद होटल्स हो गए, शॉपिंग मॉल हो गए, हाउसिंग सोसाइटीज़ हो गए, इंडस्ट्रीज हो गई, ऐसी कौन सी जगह नहीं है जहाँ पर प्लम्बर की ज़रूरत नहीं पड़ती, तो आप जो है वहाँ पर जा सकते हैं। आप जो है पंप ऑपरेटर बन सकते हैं, प्लम्बिंग सुपरवाइजर बन सकते हैं, पाइप फिटर बन सकते हैं इन शिप इंडस्ट्रीज एंड ऑयल रिफाइनरीज। तो दोस्तों जॉब के ऑप्शंस बहुत हैं, लेकिन ये आप पे डिपेंड करता है कि आप जो किस तरीके से जॉब ढूंढते हैं। बाकी मेरी तरफ से भी आपके लिए रिस्पॉन्सिबिलिटी रहती है कि मैं आपको कैसे न कैसे प्लम्बर की हो, फिटर की हो, इलेक्ट्रीशियन की हो, मशीनिस्ट की हो, मैकेनिक की हो, आपके लिए अप्रेंटिसशिप और नौकरी की जानकारी ला सकूँ। सेल्फ एम्प्लॉयमेंट की बात करते हैं, तो भाई प्लम्बिंग कॉन्ट्रैक्ट फॉर डोमेस्टिक एंड इंडस्ट्रीज, आप जो है कॉन्ट्रैक्टर बन सकते हैं, आप कॉन्ट्रैक्ट ले सकते हैं उनसे और उनके लिए काम करवा सकते हैं, चाहे वो आपके अंडर काम करने वाले बच्चे हो या फिर आप खुद उनका काम कर सकते हैं। इस्टेब्लिश हार्डवेयर शॉप, भाई आपने देखा होगा वो दुकानें जो नलका बेचती है, पाइप बेचती है, पेंट बेचती है, या बहुत सारे ऐसे सामान बेचती है जिसका घर बनाने में यूज़ होता है और नलके वलके ठीक करने में यूज़ होता है, तो वो जो है दुकान आप ओपन कर सकते हैं। आपको पता ही होगा दोस्तों, ये जो काम है ना, जो सेकंड वाला पॉइंट है, इसमें बहुत ज़्यादा बेनिफिट है फ्यूचर में। आपको एक बात बताऊं, जितनी भी ITI ट्रेड्स है ना, मैं कभी भी ये नहीं सोचता यार वो ITI करने के बाद ना बच्चे को नौकरी करनी चाहिए, लेकिन यार कुछ बच्चे ऐसे होते हैं कि उनको नौकरी की ज़रूरत पड़ती है, वो पैसा इकट्ठा करते हैं फिर अपना बिजनेस करते हैं। भाई जिस बच्चे के पास पैसे हैं मैं उसको यही रिकमेंड करूँगा कि अप्रेंटिसशिप करे, ITI करने के बाद काम सीख ले अच्छे से, फिर जो है अपना काम ओपन करे, अपनी दुकान ओपन करे या फिर हार्डवेयर की शॉप ओपन करे, बहुत ज़्यादा वो बंदे को बेनिफिट मिलने वाला है अगर वो ऐसा करेगा तो। मेंटेनेंस कॉन्ट्रैक्ट्स ऑफ डोमेस्टिक क्लाइंट्स एंड इंडस्ट्रीज आप जो है ले सकते हैं। और एक बात बताऊं, आप जो एक हार्डवेयर की दुकान वाला अगर आपका दोस्त है या फिर कोई जान पहचान का, तो उससे पूछना है भाई आप एक महीना में कितना कमा लेते हो, तो वो आपको अच्छे से समझाएगा। तो भाई मैंने आपको गवर्नमेंट जॉब के ऑप्शन बता दिए, सेल्फ एम्प्लॉयमेंट के ऑप्शन बता दिए, फॉरेन जॉब के ऑप्शन भी अवेलेबल है। दुबई में सबसे ज़्यादा प्लम्बर ट्रेड के बच्चों को हायर किया जाता है। अब इसमें जाना कैसे है आपको, ये सबसे बड़ी जो है चुनौती बन जाती है बच्चों के लिए, कि उनको यही नहीं पता चल पाता कि नौकरी इसकी कैसे निकली है। तो बहुत सारे ऐसे लोग बैठे हैं जो आपको इन कंट्रीज़ में नौकरी दिलवाते हैं। अब मैं देखता हूँ अगर मेरा उनसे कुछ कांटेक्ट हो सकता है तो मैं ज़रूर आपको इसके बारे में बताऊंगा, मैं सर्च कर रहा हूँ इसके बारे में। लेकिन फिर भी अपनी तरफ से अगर आप जो ढूंढ पाते हैं तो मेरे को बताना, मेरे को उनका कॉन्टैक्ट नंबर प्रोवाइड करना, मैं उनसे बात करूँगा कि आप जो है किस तरीके से जॉब प्रोवाइड करते हैं और क्या क्या बेनिफिट बच्चों को देते हैं वहाँ पर जाने पर, और कितनी सैलरी मिलती है, सब कुछ आपको बता दूंगा अगर आप जो है उनसे कॉन्टैक्ट कर पाते हैं तो। आई होप कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको
हमारी वीडियो सही लगी और हमारे चैनल पर आप ये फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा दें ताकि फ्यूचर में आने वाली वीडियोस आपके लिए जो है एक अच्छा ऑप्शन बने और वो वीडियोस आपसे गलती से भी मिस ना हो। और आपने अगर हमारा अभी तक नया चैनल नहीं देखा है तो यूट्यूब पे आप सर्च करना गौरव, मेरा नाम GAURAV गौरव, और जंक्शन JUNCTION, ये मेरा नया चैनल है, ये आपको दिख जाएगा। इस पर भी मैंने जो है कुछ मोटिवेशन से रिलेटेड वीडियोस आपके लिए अपलोड किया है, तो वो जाकर आप देख सकते हैं। अंत में छोटी सी रिक्वेस्ट, मुझे लाइक नहीं चाहिए, मेरी वीडियो को आप जो दूसरों तक पहुंचा देना, मेरी बहुत बड़ी हेल्प होगी और उन बच्चों की भी बहुत बड़ी हेल्प होगी। धन्यवाद। और ये स्क्रीन पे वीडियोस आ रही, ये भी आप देख सकते हैं।